नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल आयुर्विज्ञान समाधान में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि हमारे चैनल के नाम से ही स्पष्ट है, आयुर्विज्ञान समाधान यानी बड़ी से बड़ी बीमारियों जो कि किडनी से संबंधित हो सकती हैं, हृदय से संबंधित हो सकती हैं, दिमागी बुखार, हड्डी संबंधी रोग, घुटनों में दर्द और त्वचा संबंधी रोग, उन सारी बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी बीमारियों का इलाज और समाधान आप आयुर्वेद के द्वारा कैसे कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, हम चाहते हैं कि हमारा संपूर्ण भारतवर्ष स्वस्थ रहे और दीर्घायु और शतायु हो, जो कि अंग्रेजी दवाओं के सेवन से छुटकारा पाने के बाद ही हो सकता है। तो दोस्तों, अगर आप भी अंग्रेजी दवाओं से परेशान हैं और इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, हम लोग रोज़ नए नए वीडियोज़ अपलोड करते हैं जो कि हेल्थ टिप्स से ही संबंधित होते हैं। आपको उन्हें मिस नहीं करना चाहिए, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे जीरे का उपयोग जुकाम को दूर करने में कर सकते हैं। दोस्तों, जुकाम एक वायरल बीमारी है जो कि वायरस से उत्पन्न होती है और ये वायरस हमारे आसपास के वातावरण में उपस्थित होते हैं। चाहे कि आप पेड़ पौधों के प्रदूषण से परेशान हो या फिर गाड़ियों से निकलने वाले धुएं, दोनों से ही जुकाम की बीमारी बढ़ती है। और पहले तो ये केवल सर्दियों में या फिर जब भी मौसम बदलता था तब हुआ करती थी। आजकल तो ये बीमारी गर्मियों में भी आम हो गई है और कई लोग तो इसकी वजह से अपने काम पर ध्यान नहीं दे पाते और हमेशा इसके इलाज में ही उलझे रहते हैं। आज हम आपको इसका एक प्रमाणित इलाज बताएंगे जो कि जीरे के द्वारा आप कर सकते हैं और इस जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, जीरे से हमारी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और हमारा शरीर बाहर वायरल से लड़ने में अपनी मदद कर लेता है। जीरे में विटामिन ए भी मौजूद होता है जो कि हमारे शरीर में सर्दी जुकाम को दूर भगाता है। आइए जानते हैं जुकाम होने पर कैसे करें जीरे का इस्तेमाल। जुकाम होने पर आप 1 चम्मच कच्चा जीरा ऐसे ही चबा चबा कर खाइए, आपको जुकाम में आराम मिलेगा। जुकाम ठीक न होने पर आप इसे दिन में 3 से 4 बार खा सकते हैं। साथ ही जीरा चाय भी आप पी सकते हैं। आइए जानते हैं जीरा चाय बनाने की विधि। 1 गिलास पानी में जीरा 1 चम्मच डालकर उबालिए और जब वो उबल जाए तो उसमें अदरक का रस मिलाइए और उसमें 8 से 10 तुलसी की पत्तियां डालकर उसे उबालिए और उसके बाद जब ये उबल जाए तो इसको छानिए और धीरे धीरे पीजिए। जीरा डालकर पानी की स्टीम भी ली जा सकती है जो कि सर्दी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हम किसी और बीमारी या फिर परेशानी से संबंधित वीडियोस बनाएं जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आकर इससे सजेस्ट ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद।